सैमसंग मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है। आपके पास सैमसंग का कोई भी फ़ोन है और उसके अंदर आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है, साउंड नहीं आ रही है, तो उसे आपको कैसे ठीक करना है, इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताने वाला हूँ। आपके पास सैमसंग का कोई भी फ़ोन है और उसमें आप यूट्यूब पर कोई भी वीडियो प्ले कर रहे हैं, उसमें आपको आवाज़ सुनाई नहीं दे रही है, या फिर इंस्टाग्राम पे आप कोई भी रील वीडियो देख रहे हैं, उसमें आपको साउंड नहीं सुनाई दे रही है, या फिर आप कहीं पर भी वीडियो प्ले कर रहे हैं, ऑडियो प्ले कर रहे हैं, उसमें आपको आवाज़ नहीं सुनाई दे रही है, आवाज़ नहीं आ रही है, ठीक है। तो उसे आपको कैसे फिक्स आउट करना है, इस वीडियो में यही बताऊंगा, ठीक है। तो कुछ सेटिंग है आपको अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करनी पड़ेंगी, ठीक है, जिससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो 101% ठीक हो जाएगी, ठीक है। तो फर्स्ट सेटिंग ये है कि आपको यहाँ पे अपने फ़ोन का जो पावर बटन होता है ना, उसे आपको दबा के रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप जैसे दबा के रखेंगे तो आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कीजिए, ठीक है। रीस्टार्ट करने से कोई डाटा डिलीट नहीं होता है, ठीक है। तो फर्स्ट आपको ये करना है। सेकंड आपको देखो क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको देखना है सॉफ्टवेयर अपडेट, यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। इस पे क्लिक करना है, डाउनलोड एंड इंस्टॉल पे क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन के अंदर कोई अपडेट आया है तो सिंपल से आप उसे डाउनलोड कर लीजिए, अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पे फिर से क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऊपर से नीचे की तरफ आना है, एक्सेसिबिलिटी दिख जाएगा, इस पे क्लिक करना है, हियरिंग पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको देखना है म्यूट ऑल साउंड, ये ऑप्शन यहाँ ऑन तो नहीं है। अगर ये ऑन आपको दिख रहा है तो सिंपल से आपको इसे बंद कर देना, ठीक है। और यहाँ से आपको सिंपल से बैक आना है, ठीक है, इस तरीके से। अब आपको सेटिंग में ही रहना है और यहाँ पे आपको देखना एक ऑप्शन होता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको देखना है कहीं आपका साउंड म्यूट तो नहीं है, तो इसे आप यहाँ से साउंड पे सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको इस तरीके से नीचे की तरफ आना है, वॉल्यूम पे क्लिक करना है और आपको देखना है सभी वॉल्यूम यहाँ इस तरीके से फुल है कि नहीं है, ठीक है, इस तरीके से देख लीजिए। उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें आप देखने के बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो डू नॉट डिस्टर्ब पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखना है कहीं आपने यहाँ डू नॉट डिस्टर्ब तो नहीं चालू कर दिया है, ठीक है। इस तरीके से आपको चेकआउट कर लेना है, फिर आपको यहाँ बैक होना है। अब आपको यहाँ पे नेक्स्ट क्या करना है, नोटिफिकेशन पैनल को नीचे की तरफ करना है। यहाँ पे आपको देखना है कहीं आपने यहाँ ब्लूटूथ चालू तो नहीं कर रखा है। बहुत से हमारे व्यूअर्स क्या करते हैं, ब्लूटूथ चालू कर देते हैं, नेक बैंड वगैरह या फिर जो भी स्पीकर होते हैं वो कनेक्ट कर लेते हैं, फिर भूल जाते हैं, ठीक है। तो सिंपल से आपको यहाँ पे ब्लूटूथ बंद कर देना है और डू नॉट डिस्टर्ब भी यहाँ पे आपको शो हो जाएगा, वो भी आपको यहाँ बंद कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट एंड फाइनल मेथड ये है कि आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पे फिर से क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है रीसेट ऑल सेटिंग, ठीक है। ये बेस्ट मेथड है, इससे प्रॉब्लम आपकी 101% शॉर्ट आउट हो जाएगी, ठीक है। इस पर क्लिक करना है, रीसेट सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपका जो भी स्क्रीन पिन हो वो आपको डाल देना है और सिंपल से आपको रीसेट कर देना है, ठीक है। इससे कोई डाटा डिलीट नहीं होता है, फ़ोन ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, फिर से ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा, ठीक है। कुछ सेटिंग ऑन हो जाती हैं, जैसे कि यहाँ पे आपका वाईफाई चालू हो जाएगा तो वो आपको बंद कर देना, ठीक है। बस आपकी प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो जाएगी।